हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। देखो रेलवे विभाग में रेलवे गुड्स गार्ड में नियुक्ति आसी जाइए। टोटाल वैकेंसी रही 5448 पोस्ट वैकेंसी रही। हाँ, रेगुलर बेसिक चाकरी रहा ये परमानेंट चाकरी रही। एज रही 18 ରୁ 30 वर्ष मध्य प्रार्थी मैंने एलिजिबल हो पारे। ये योग्यता रही 12th पास। ये उभय पुरुष और महिला पद पर आवेदन करें। देखो रेलवे गुड्स गार्ड में नियुक्ति 2023 में आई जाइए। आपड़ ऑनलाइन माध्यम 5748 पोस्ट वैकेंसी रही। आपड़ एप्लाई करेंगे। आप एप्लाई कर इंटरेस्टेड थे वीडियो को शेष पर्यटन देखूँ। ए वीडियो माध्यम आप कंप्लीट इनफॉरमेशन पाइपर। जमी ए आवश्यक होता कौन सब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रही, जमी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कौन रहा, एज लिमिट, सैलरी, इंपोर्टेंट नोट, इंपोर्टेंट डेट्स, इंपोर्टेंट डॉक्यूमेंट, सिलेक्शन प्रोसेस कौन रहा, एप्लिकेशन फी केते देबे, केमिति एप्लाई करेंगे, ये सबूर कंप्लीट इनफॉरमेशन पाइबे। वीडियोटी भल लगे लाइक करूँ। चैनल रे फर्स्ट टाइम व्यू करते चैनल को सब्सक्राइब कर दिखाँ, जहाँद्वारा फ्यूचर आसुरी समस्त जॉब इनफॉरमेशन पाइपर। चलो देखी नेबा रेलवे गुड्स गार्ड रो कौन सब डिटेल रही। अधिक डिटेल मु वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे नोटिफिकेशन पीडीएफ दे दी, आप देखी नेबे। देखो ऑर्गेनाइजेशन नेम रही आरआरसी रेलवे रिक्रुटमेंट बोर्ड तरफ नियुक्ति गुड़िक आसी। टाइप ऑफ जॉब रहा रेगुलर बेसिक जॉब ओके। कैटेगरी रही सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब। ओके, नेम ऑफ द पोस्ट रही गुड्स गार्ड। ओके, आपन ये पोस्ट गुड़िक को ऑनलाइन माध्यम अप्लाई करेंगे। किए सब आवेदन करेंगे, ऑल इंडिया कैंडिडेट एथि आवेदन करेंगे। प्लेस ऑफ पोस्टिंग रहिबो इंडिया रे। ओके, एथि उभय पुरुष और महिला एलिजिबल हो पारे। देखो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बा शिक्षागत योग्यता रही आपड़ +2 पास करते एलिजिबल हो पारे। ओके, एज लिमिट बा बयस सीमा रही मिनिमम एज रही 18, मैक्सिमम एज रही 30। ओके, एज रिलैक्सेशन रखा जाइए। ओके, ओबीसी कैटेगरी स्टूडेंट 3 वर्ष कोहल कर, एससी एसटी पीडब्ल्यू 5 वर्ष कोहल कर, एक्स सर्विसमैन 5 वर्ष कोहल कर। ओके, पीडब्ल्यूडी प्लस एस एसटी 15 वर्ष कोहल कर। ओके, आपन जॉब पाइले सैलरी रहिबो 29,200 पर मंथ रहिबो। ओके, सिलेक्शन प्रोसेस रही देखो सिलेक्शन प्रोसेस हम कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हम 1 और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हम 2। ओके, आउ स्किल टेस्ट हम आउ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ओके, ये सब रही सिलेक्शन प्रोसेस। ओके, एप्लिकेशन फी रही जनरल कैंडिडेट 500 टंका अच्छी, ईडब्ल्यूएस 500 टंका अच्छी, ओबीसी 500 टंका अच्छी। ओके, ये पेमेंट को आप ऑनलाइन माध्यम पे करेंगे। ओके, फीमेल रही 250 टंका। ओके, देखो इंपोर्टेंट डॉक्यूमेंट गुड़िक है एचएससी सर्टिफिकेट मार्कसीट। ओके, +2 आईटीआई सर्टिफिकेट आउ मार्कसीट आउ कंप्यूटर सर्टिफिकेट। ओके, सिग्नेचर। ओके, कास्ट सर्टिफिकेट, आधार कार्ड। ओके, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट। ओके, और सेल्फ अटेस्टेड पासपोर्ट साइज फोटो। ओके, ये सब डॉक्यूमेंट आवश्यक रही। आप आज पोस्ट में प्रिपेयर हूँ, जो एप्लाई डेट आसो मुझे इनफॉर्म करी। ओके।